ਦੀਵਾਨ ਟੋਡਰਮਲ ਵਾਰੇ ਸਾਰੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਜਾਣਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਣ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੇਗੀ ਤੇ ਸਿੱਧ ਚੱਲਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਦੀਵਾਨ ਟੋਡਰਮਲ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਜਹਾਜ਼ ਹਵੇਲੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਕੰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਇੱਕ ਖੁਲਾਸਾ ਹੋਇਆ ਜੋ ਉੱਥੇ ਖੋਜ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹ ਸਭ ਹਵੇਲੀ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਇੰਜੀਨੀਅਰਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ 17ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਟਰ ਚੈਨਲ ਮਿਲਿਆ। ਕੁਝ ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਥੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੀ ਇੱਕ ਖੂਹ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਜੋ ਬੰਦ ਸੀ ਤਾਂ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਖੋਜਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ 1700 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਇਹ ਵਾਟਰ ਚੈਨਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕਈ ਵਾਟਰ ਚੈਨਲ ਹੋਣ ਜੋ ਅੱਗੇ ਮਿਲ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਬਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਦਿਵਾਨ ਟੋਡਰਮਲ ਜੋ ਹਵੇਲੀ ਸੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਣੀ ਹੋਈ ਸੀ ਇੱਥੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਜੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਟਰਕਚਰ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਹਾਂ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਕਨਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਆਰਕੀਟੈਕਟ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਕੁਮਾਰ ਕਾਰਤਿਕੇ ਸਰ ਹੈ। जो सबसे पहले फेज वन में हम लोगों ने ये और जी टेस्ट किया था इस साइट पे कि लैंड के अंदर क्या क्या चीजें हमारी मौजूद हैं दबी हुई हैं उसके बाद जो रिपोर्ट आई उसमें हमें बहुत अच्छा पॉजिटिव रिपोर्ट थी जिसके अंदर हमने अभी पाउंड एरिया पे एक्सकावेशन स्टार्ट किया जहाँ पे अभी जो पहली स्टेज में हमको मिला वो एक वाटर चैनल मिला और ये अभी तक की हम लोगों की जो एक्सकावेशन के दौरान प्राप्त सबसे अनोखी चीज है जो पहले स्टेज में हमें मिली हो सकता है इससे कनेक्टेड और भी पाउंड ये हो सकते हैं आगे की तरफ इसमें क्या है कि तो चैकर के की तो ये चैनल तो है चैकर के की किया था पहले? ये टेस्ट एक इस तरफ से आता था या उस तरफ से उधर दो खेत छोड़ के हमको एक पुराना वेल भी मिला है जो की एक पुराना वेल है तो अब ये कनेक्टिंग चैनल क्या वहाँ तक जाते थे विच मीन की ये प्रॉपर्टी एक बहुत लार्ज प्रॉपर्टी थी जो की एक छोटी हो गई इस समय मगर अब हम धीमे धीमे देखेंगे कि ये कितनी लार्ज कैंपस था इसका ठीक है और उसके बाद हमारा तरीका ये रहेगा कि हम धीमे धीमे इन एलिमेंट्स को रेस्टोर करेंगे इस पूरी साइट का डेवलपमेंट करेंगे और इसको ब्यूटिफिकेशन करके टूरिस्ट और श्रद्धालुओं के लिए धीमे धीमे बढ़ाएंगे और खोलेंगे कितना टाइम तो सर इसमें दो से तीन साल भी लग सकते हैं क्योंकि ये कंजर्वेशन एक स्लो प्रोसेस है और स्लो तरीके से इसमें धीमे धीमे अप्रोच से चलता है मगर हम कोशिश अपनी बेस्ट कर रहे हैं कि जितना मैक्सिमम हम इसमें से गेन कर सकें तो एज सुन एज वी गेट मोर एविडेंसेज वी विल प्रोसीड विद द वर्क्स कितने उत्तु? साल पुराना लग रहा है आपको सर ये देखिए 1700 की तो बात है जब सदा दीवान टोडरमल जी ने आपके छोटे साहिबजादों के लिए अपना सर्वस्व निछावर किया था तो 1700 की तो रिटर्न डेट है कम से कम उससे 50-60 साल पहले ये हवेली जरूर बनी होगी क्योंकि तब वो अगर रहते थे तो उससे पचास साठ साल पहले की ये हवेली होगी तो हम ये मान सकते हैं या तो लेट सिक्सटीन हंड्रेड समथिंग में होगी या फिर मिड सिक्सटीन हंड्रेड समथिंग में होगी सेवनटीन सेंचुरी एक्चुअली रेव्यू काम है सर एक्चुअली मैं ये धन्यवाद देता हूँ एस पी सी को और दिवान टोडरम विरासती फाउंडेशन को कि हमारी कंपनी को और हमारी टीम मेंबर को ये काम सौंपा ये पूरी तरीके से एस जी पी सी और दीवान टोडरमल विद्यासिक फाउंडेशन की तरफ से कार्य हम लोगों के माध्यम से कराया जा रहा है कितनी तो की लागत आओगी पूरा सर एक्चुअली लागत अभी हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं जिस हिसाब से हमारी चीजें निकलेंगी उसी हिसाब से क्या रेस्टोरेशन का प्रोसेस अडॉप्ट किया जाएगा उसके हिसाब से लागत को डिसाइड किया जाएगा और भी कोई निकलने की आश है कोई कई सारे हमारे स्ट्रक्चर्स ऐसे हैं जो हमारे जीपीआर में दिखाई दे रहे हैं कि नीचे सब ग्राउंड में दबे हुए हैं हम धीमे धीमे करके फेस बाय फेज उनको निकालेंगे क्योंकि ये बरसात का मौसम है इसलिए हम बहुत ज़्यादा एक्सकवेशन एक साथ नहीं कर सकते मगर हम थोड़े थोड़े टुकड़ों में उसको करके और प्रोसीड कर रहे हैं और ऐसुना है जो बरसात मतलब बारिश का मौसम चला जाता है उसके बाद हम काम को और तेज़ी से प्रोसीड करेंगे जीपीएस से कोई पुरानी चीज़ें भी पुरानी चीजें नहीं तो उसमें पुरानी चीज़ें नहीं दिखती हैं उसमें केवल ऑब्जेक्ट्स पता चलते हैं कि यहाँ कुछ हो सकता है अब वो क्या चीज हो सकती है वो है एक्सकवेट करने के बाद ही मिलता है उसमें ये सामान का नहीं पता चलता है कि क्या सामान है उसमें बस ये पता चलता है कि समथिंग इज बरीड अंडर दिस सॉइल केवल शेप एरिया पता चलता है और डिप्त पता चलती है ठीक है दूसरे क्या नाम है जी मेरा नाम आर्किटेक्ट कुमार कार्तिक है मैं एक कॉन्जर्वेशन आर्किटेक्ट हूँ और मैं एस पी ए से पास आउट हूँ मैनेजमेंट के तौर पे वनबीट ग्रुप पूरी तरीके से हम लोगों के साथ काम कर रही है और मैं धन्यवाद देता हूं सरदार बहादुर सिंह जी का जिन्होंने हम लोगों को हायर किया और इस संस्था में उस काम को करने के लिए सपोर्ट किया एसजीपीसी और और सिख संस्थावा जो इस प्रोजेक्ट पर ध्यान दे रही हैं ने उनों को लगातार इस मसले पर ध्यान बना के रखना चाहिए जो भी इथों ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਜੋ ਨਵੀਂ ਖੋਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਸਾਮ ਸੰਭਾਲ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜੋ ਇਹ ਸਿੱਖ ਵਿਰਾਸਤ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦੀ ਰਹੇ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਦੀਪਕ ਸੂਦ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਓਨ ਏਅਰ